अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं अख्तर हुसैन। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि वॉशिंग मशीन के फ्रंट पैनल को कैसे ओपन करते हैं और हम इसको कब ओपन करेंगे, जब हमें टाइमर चेंज करना होता है या फिर वायरिंग में कोई प्रॉब्लम होती है। तो इसके लिए हमें पहले बैक साइड में जाना होगा। तो हम बैक साइड में चलते हैं। तो देखिए, मैं बैक साइड में आ चुका हूं और यहाँ पे कुछ स्क्रूज लगे हुए थे जिसको मैंने पहले से ओपन कर लिया है। आप इसको पहले खोल लेंगे और यहाँ पर देखिए कुछ लॉक्स लगे हुए हैं, तो आप किसी स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको खोल लेंगे। इसको धीरे धीरे करके लॉक को हटा लेंगे। कुछ इधर भी हैं, ये बहुत ही आसानी से लॉक निकल जाता है। और यहाँ स्क्रू ड्राइवर की मदद से थोड़ा सा जगह बना लेंगे और इसको पकड़कर धीरे से खींचेंगे तो ये आराम से निकल जाएगा। तो देखिए, यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो ड्रेन वाटर की रस्सी है, हम इस रस्सी को खोल लेंगे, क्योंकि अगर हम इसको नहीं खोलेंगे तो फ्रंट पैनल नहीं निकलेगा। तो देखिए, हमने ड्रेन वाटर की रस्सी को खोल लिया है। अब हम ऊपर की तरफ चलते हैं। तो देखिए, यहाँ पे दो स्क्रूज लगे हुए हैं, तो हम इस स्क्रूज को खोल लेंगे। तो चलिए मैं खोल कर उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो देखिए, हमने सभी स्क्रूज को खोल लिया है और अब हम इसको ऊपर की तरफ उठाएंगे। तो देखिए, ये नहीं निकल रहा है। पीछे का हिस्सा थोड़ा सा ऊपर उठ रहा है, लेकिन आगे का हिस्सा नहीं निकल रहा है क्योंकि उसमें लॉक लगे हुए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ये इस पैनल को राइट से लेफ्ट की तरफ खिसकाएंगे। तो देखिए, यहाँ इस तरीके से हाथ से धीरे से चोट मारेंगे उस पर। तो देखिए, ये लेफ्ट की तरफ थोड़ा सा खिसक चुका है। अब हम इसको ऊपर की तरफ उठा लेंगे। तो देखिए, ये बहुत ही आसानी से निकल चुका है। तो अब हम यहाँ पे अगर हमें टाइमर चेंज करना है या वायरिंग में कोई प्रॉब्लम है तो हम इसको यहाँ से सही कर सकते हैं। और आप थोड़ा सा लॉक को ध्यान से देखिए। तो देखिए, लॉक की जो जगह है, राइट साइड में बहुत कम जगह है और लेफ़्ट में ज़्यादा जगह है। राइट साइड में वो अच्छे तरीके से बैठ जाता है और लेफ़्ट में ज़्यादा जगह है। तो हम जब लेफ़्ट की तरफ खिसकाते हैं तो ऊपर की तरफ आसानी से निकल जाता है। तो दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके।